तर या बलगमी खांसी, अदरक का रस, अदरक पीसकर कपड़े में रखकर निचोड़ छान और शहद बराबर मात्रा में मिलाकर 1-1 चम्मच की मात्रा से मामूली गर्म करके दिन में 3-4 बार चाटने से 3-4 दिन में ही कफ खांसी ठीक हो जाती है। बच्चों को सर्दी खांसी में इस मिश्रण की 1-2 उंगली में जितना आ जाए दिन में 2-3 बार चटाना ही पर्याप्त है। 2-3 दिन में ही आराम आ जाएगा। विशेष नजला जुकाम में यह एक अचंभे से कम नहीं है। 2. बुढ़ापे या कमजोरी से दमा उठता हो तो इसे जरा गर्म करके लें। 8 दिन पीने से दमा खांसी मिटती है। 3. श्वास प्रणाली के रोगों के अतिरिक्त अंडकोश के वात विकार और उदर रोग भी अच्छे होते हैं। अरुचि मिटकर भूख लगती है। 4. गला बैठ जाने पर इसे तनिक गर्म करके दिन में 2 बार पिलाने से बंद गला और जुकाम ठीक हो जाता है। 5. सर्दियों के मौसम में इसका सेवन विशेष उपयोगी है। 6. परहेज जुकाम खांसी में दही, केला, बर्फ, चावल, ठंडे और तले पदार्थ न लें। रात को खांसी चलना, एक बहेड़े के छिलके का टुकड़ा अथवा छीले हुए अदरक का टुकड़ा सोते समय मुख में रखकर चूसते रहने से बलगम आसानी से निकल जाता है। सूखी खांसी, क्रूप दमा मिटता है और खांसी की गुदगुदी बंद होकर नींद आ जाती है। विकल्प: सूखी खांसी में पान बिना लगे हुए के सादे पत्ते में 1 ग्राम अजवाइन रखकर चबा चबा कर रस निकलने से सूखी खांसी मिटती है। केवल अजवाइन 1-2 ग्राम खाकर ऊपर से गर्म पानी पीकर सो जाने से सूखी खांसी तथा दमा और श्वास रोग में शीघ्र लाभ होता है। फेफड़ों के रोगों में अजवाइन का प्रयोग करने से कफ की उत्पत्ति कम होती है। अजवाइन का सेवन कफ नष्ट करके फेफड़े मजबूत करता है व छाती के दर्द में लाभ पहुंचाता है।